नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों आज मैं लाया हूं एक नया वीडियो जिसमें हम आपको बताएंगे बच्चों की खांसी का रामबाण घरेलू इलाज। दोस्तों इस मौसम में, बदलते हुए मौसम में हमेशा बच्चों का इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है और उनको खांसी, नजला, जुकाम इस टाइप की बीमारियां जकड़ लेती हैं। तो उनसे बचने के लिए बच्चों को आप कैसे स्वस्थ रख सकते हैं, इसके लिए आज हम आपको कुछ बेहद कारगर और रामबाण घरेलू नुस्खे बताएंगे। इनका प्रयोग करके बच्चे और बड़े दोनों ही बदलते मौसम में अपना इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। साथ ही साधारण बीमारियां, नजला, खांसी, जुकाम, इनसे आप मुक्त रह पाएंगे। तो दोस्तों चलिए शुरू करें आज का वीडियो। सबसे पहले जो भी मित्र आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं उन सभी से निवेदन करना चाहूंगा। दोस्तों आप यहाँ पर एक लाल बटन देख रहे हैं जिस पर लिखा हुआ है सदस्यता लें। इस बटन को दबाकर आप हमारी सदस्यता जरूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें और हमारे वीडियो रोज देख पाए, उनसे फायदा उठा पाए। तो दोस्तों हम बात कर रहे थे बच्चों में होने वाली खांसी, सर्दी, जुकाम की। इसके लिए मैं कुछ आपको बेहद साधारण घरेलू नुस्खे बताता हूं जो कि है तो साधारण लेकिन बहुत ज्यादा असरदार और कारगर है। आपकी यदि मेडिसिन या एलोपैथी की कोई दवाई आप उपयोग करते हैं उनसे भी ज्यादा कारगर है। एक बार जरूर आप उपयोग करके देखें। तो दोस्तों सबसे पहले बच्चों की खांसी के लिए रामबाण चीज है घरेलू काली मिर्च। काली मिर्च आपको लेना है, 2 चम्मच शहद लेना है और 2 चुटकी काली मिर्च को मिक्स करके इसको हर 2 घंटे में बच्चों को चटाते रहें, पिलाते रहें। शहद की वजह से काली मिर्च वो आसानी से पी जाएंगे, मीठी मीठी उनको लगेगी, उनको पिलाना भी आसान होगा। और पहले ही दिन में 2 घंटे में आप पिलाते रहे, उसके बाद में पहले ही दिन में आपकी खांसी जो बच्चों की है पूरी तरीके से जड़ से खत्म हो जाएगी। ये बेहद रामबाण नुस्खा है, आसानी से हो भी जाएगा, कर भी सकते हैं और बच्चे भी इसको खा लेते हैं। इसके बाद में एक और रामबाण नुस्खा मैं बताता हूँ आपको, सेब का सिरप का। एप्पल विनेगर जो आता है, ये गले की खराश, टॉन्सिल वगैरह हो जाते हैं लोगों को गले में, उस टाइम पे आपने देखा होगा बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती, बच्चों को भी बड़ों को भी। यदि आप इस प्रॉब्लम के शुरू होते ही सेब के सिरके का गरारा करवा दें तो ये प्रॉब्लम असंभव है होना। जिस स्टेज पर उसी स्टेज से ये खत्म होना शुरू हो जाएगी। बहुत ही कारगर चीज है सेब का सिरका। इसमें बैक्टीरिया को मारने के लिए जीवाणु रोधी तत्व होते हैं और ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव होते हैं। एलोपैथी की किसी भी दवाई से सेब का सिरका ज्यादा इफेक्टिव है यदि आपको गले में खराश, टॉन्सिल वगैरह की समस्या हो जाती है उस स्थिति में। और साथ ही ये जुकाम को भी खत्म करता है। ये पूरी तरीके से कारगर है इन समस्याओं में। तो आपको 1 टेबल स्पून सेब का सिरका लेना है, 1 टीस्पून अदरक उसमें कद्दूकस करके मिला ले या अदरक का रस मिला ले, जो आपको आसानी से मिल जाए, और 1 टीस्पून शहद। इन तीनों को मिक्स करके रात को सोने से ठीक आधे घंटे पहले अपने बच्चों को खिला दें। चाहे वो टॉन्सिल की समस्या हो, खांसी की समस्या हो या अन्य कोई समस्या हो गले से संबंधित, कफ से संबंधित, सुबह होने के पहले पहले वो पूरी तरीके से ठीक हो जाएगी। इसके अलावा आप एलोवेरा का भी यूज कर सकते हैं। एलोवेरा भी बहुत कारगर है कफ को निकालने के लिए। 1 टेबल स्पून एलोवेरा और 1 चुटकी दालचीनी, दोनों को मिक्स करके खिला दें बच्चों को 2-3 बार, खांसी वगैरह सब खत्म हो जाएगी। इसके अलावा सरसों के तेल में यदि आप लहसुन को जलाकर और उससे सीने पर, पीठ पर मालिश करते हैं तो भी बहुत ज्यादा खांसी के लिए लाभकारी है। इसका भी उपयोग कर सकते हैं। लहसुन और सरसों का तेल, इसको आप कान में भी डाल सकते हैं, कान का मेल भी फूल जाएगा और कान का दर्द भी खत्म हो जाएगा। इसके अलावा यदि तुलसी की चाय जनरली इस मौसम में आप पिलाते हैं बच्चों की चाय में, 1-2 तुलसी के पत्ते डाल दें जिससे टेस्ट भी खराब ना हो और उनका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रॉन्ग होता रहेगा। इस टाइप की बीमारियां बार बार नहीं गिरेंगी। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें, अच्छा नहीं लगा हो तो डिसलाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।